बेटा ये फ्रॉक तुम पहनती हो? नहीं मम्मा, ये तो मुझे छोटी हो गई है। अच्छा तो फिर ठीक है, अनीता की बेटी का बर्थडे है तो मैं उसे ये फ्रॉक दे देती हूँ। वैसे भी हमारे पुराने आंटी जी वीडियो बनाते समय कैमरा में नहीं देखना होता। के नए कपड़ों से अच्छे होते हैं। हाँ मम्मा। मेरा हैप्पी बर्थडे हो, मेरा हैप्पी बर्थडे, हैप्पी बर्थडे। डांस देख के ऐसा क्यों लग रहा है कि इससे अभी रियलाइज हुआ है कि आज इसका बर्थडे है। और तुम्हारा ब्रेक डांस देखकर अनु मलिक तुम्हें जरूर मुंबई लेकर जाएंगे। और जाते जाते अनीता आंटी ने पैकेट दिया है। अच्छा तो अनीता आंटी के गिफ्ट से याद आया कि आज तुम्हारा बर्थडे है। ओह माय गॉड मम्मा, ये तो वही ड्रेस है ना जो उस दिन शोरूम। इमोशनल हार्ट टचिंग वीडियोस में कैमरा में नहीं देखना होता है, ये इनको कोई तो समझाओ। और आपने कहा था फैशन तो आता जाता रहता है, लेकिन ये बहुत महंगी है। सच में बेटा, कुछ लोग पैसे से अमीर होते हैं और कुछ दिल से अमीर। अनीता तो दिल की अमीर निकली, हम तो बस नाम के अमीर हैं। हाँ मम्मा, आपने सही कहा। Hence proved very emotional video। चलो अभी बाय। इसको अपना सडनली अनीता आंटी मी मॉल में लटके हुए ड्रेस के गिफ्ट से याद आए बर्थडे को मनाने दो। चलो बाय। और साउंड ऑफ रोस्ट के साथ रोस्ट सुनते और देखते रहो। सावधान रहो, सतर्क रहो।